हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू KRS क्लास 12 सब्जेक्ट अकाउंट चैप्टर 3 एडमिशन ऑफ अ पार्टनर. नाउ वी विल सी अवर नेक्स्ट सम क्वेश्चन नंबर 6. दिस यू विल गेट इन योर टेक्स्ट बुक पेज नंबर 164. दिस इज नॉट सॉल्व इन योर टेक्स्ट बुक. वी विल सॉल्व इट हियर. लेट्स सी व्हाट इज गिवन इन द क्वेश्चन. वृषाली एंड लीना आर इक्वल पार्टनर्स इन द बिजनेस. देयर बैलेंस शीट एज ऑन 31st March 2018 एज अंडर. This is balance sheet and they decided to admit Aparna. So there are three partners, Vrushali, Leena and Aparna. So this is partners capital account, Vrushali, Leena and Aparna. Adjustments are given. Mark with the adjustment machinery and building be depreciated. So mark machinery and building with adjustment number 1. IDD, so mark debtors with adjustment number 1. Bills receivable are taken over by Vrushali at the discount of 10%. For this also mark to debtors, adjustment number 2, as well as mark to bills receivable, adjustment number 2. Aparna should bring capital, okay. And fourth adjustment, the capital account of all partners to be adjusted in proportion of a new profit sharing ratio by opening current account of partners. See, this is new adjustment here. In our previous sums, we saw that partners' capital to be adjusted in new profit sharing ratio by cash or by bank or by loan. But here it is asked to adjust in proportion in the new profit sharing ratio by opening current account of the partner. So this is new adjustment. Prepare profit and loss adjustment account, capital account of partners and balance sheet of the new firm. So draw like this. Profit and loss adjustment account, particulars amount, partners capital account, particulars Vrushali, Leena, Aparna, both side debit and credit, and balance sheet as on 1st April 2018. So start with liability side, sundry creditors 90,000, no adjustment, so directly liability side, leave some lines for capital, then write down sundry creditors. Sundry creditors directly outer column 90,000. Then capital 45,000, Vrushali and Leena's 30,000. So transfer this to partners capital account. As usual, we are transferring opening balance by balance brought down 45,000 and 30,000. In Vrushali's column 45,000, Leena 30,000 and Aparna dash because she is a new partner. General reserves 18,000. General reserve, yani old reserve hai, wo sirf kise jata hai? Old partners ko. Old partners kaun hai? Vrushali and Leena. To unko transfer karna hai general reserve. Unke old profit sharing ratio mein. To unka old profit sharing ratio kya hai? Yaha pe upar diya hai equal partners. So general reserve 18,000 equally, yani dono ko 9,000. Isme new partner ka share nahi aayega kyunki new partner admit hone ka pehle ka hai ye reserve, to usme sirf old partners ko hissa milega. Then next, cash at bank 62,000. Cash at bank kitna hai? 62,000. अभी यहाँ पे हम कैश अकाउंट नहीं ओपन करते क्योंकि ज़्यादा एडजस्टमेंट नहीं है. यहाँ पे सिर्फ एक ही एडजस्टमेंट है. थर्ड एडजस्टमेंट में हमने देखा था अपर्णा शुड ब्रिंग रुपीज 60,000 एज कैपिटल फॉर हर 1/4 शेयर इन फ्यूचर प्रॉफिट. तो उसकी एंट्री क्या आएगी? कैश अकाउंट डेबिट टू अपर्णास कैपिटल अकाउंट. कितना है? 60,000. तो अपर्णा के क्रेडिट साइड हम लिख लेते हैं. यहाँ पे कैश एट बैंक दिया है तो इसलिए हम यहाँ पे बैंक ही लिखते हैं. बाय बैंक अकाउंट कितना लाया है उसने? 60,000. तो अपर्णा के कॉलम में जाएगा 60,000. सेकेंड एंट्री असेट साइड. असेट में कैश का बैलेंस कितना है? 62,000 दिया हुआ है. राइट डाउन कैश एट बैंक. सी ओपनिंग बैलेंस कितना है? 62,000. और अपर्णा ने कितना लाया है? 60,000. तो 60 + 62 तो कितना हो गया? 1,22,000. ओके, तो यहाँ पे कितना आएगा? 1,22,000.
नेक्स्ट आफ्टर कैश डेटर्स, डेटर्स कितना है 31,000 है, लेस आरडीडी है 1,000. राइट डाउन असेट साइड डेटर्स 31,000, यहां से क्या करना है लेस आरडीडी करना है, आरडीडी लेस करना है, कितना है आरडीडी 1,000. इन अ कॉलम में लिख रही हूं क्योंकि एडजस्टमेंट है. एडजस्टमेंट फर्स्ट देखो, रिजर्व फॉर डाउटफुल डेब्ट्स टू बी इंक्रीज बाय, बाय वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, बाय रुपीज 5,000, इंक्रीज बाय रुपीज 5,000, यानी पहले जितना आरडीडी था ओके उससे और ज्यादा कितना लेना है 5,000. ये पहले का 1,000 था प्लस उसमें 5,000 ऐड करना है, यानी टोटल आरडीडी कितना हो गया 6,000. सो 31,000 माइनस 6,000 कितना आ गया 25,000. देखो पहले डेटर्स कितना था 30,000, और कितना इंक्रीज करने बोला है आरडीडी 5,000, यानी 30,000 से 5,000 गए तो कितने आ गए 25,000. सी दिस बाय वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट, इंक्रीज बाय 5,000 दिया है. अगर ऐसा रहता था इंक्रीज टू 5,000, इंक्रीज टू 5,000 आता था तो पहले कितना है 1,000, इंक्रीज टू 5,000 करना है, यानी और 4,000 बढ़ाते थे हम, तो 31,000 में से 5,000 माइनस करते थे. पर यहाँ पे वर्ड क्या है इंक्रीज बाय 5,000. रिमेंबर दिस 31,000 माइनस 6,000 25,000. सेकेंड इफेक्ट आरडीडी कितना, कितने से बढ़ गया है 5,000 से बढ़ गया है ओके. आरडीडी यानी ये कौन सी साइड आएगा, लॉस है, डेबिट साइड आएगा प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट के, टू आरडीडी अकाउंट 5,000 ओके. हम असेट साइड देख रहे हैं, डेटर्स हमने देख लिया है. अभी नेक्स्ट डेटर्स के बाद क्या दिया हुआ है, बिल्डिंग, बिल्डिंग कितना है 55,000, उसके ऊपर एडजस्टमेंट है बिल्डिंग टू बी डेप्रिशिएटेड बाय 10%. सेम मशीनरी के लिए भी कितना है डेप्रिशिएशन 10%, तो दोनों का इफेक्ट हम दे देते हैं. सी बिल्डिंग 55,000 है, मशीनरी 24,000 है. राइट डाउन बिल्डिंग 55,000, डेप्रिशिएशन कितना बोला है सी 10% लेस डेप्रिशिएशन, ब्रैकेट में लिख लो 10%, 55,000 का 10% कितना हो गया 5,500. सो अभी वैल्यू कितनी है बिल्डिंग की 49,500. उसके बाद मशीनरी भी बोला है डेप्रिशिएशन, मशीनरी यहाँ पे लिख लेते हैं, बाद में प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट में इफेक्ट देते हैं. मशीनरी 24,000 है, 24,000 लेस डेप्रिशिएशन 10% यानी 2,400. सो 24,000 माइनस 2,400 21,600 ओके. अभी ये दोनों जो डेप्रिशिएशन है उसका इफेक्ट कहाँ पे आएगा, प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट डेबिट साइड. सो डेप्रिशिएशन ऑफ बिल्डिंग 5,500 और मशीनरी का डेप्रिशिएशन था 2,400 ओके, जो हमने यहाँ पे माइनस किया. उसके बाद नेक्स्ट बिल्स रिसीवेबल, अभी बिल्स रिसीवेबल के ऊपर एडजस्टमेंट है, बिल्स रिसीवेबल कितना है 12,000. सी एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट नंबर टू, बिल्स रिसीवेबल आर टेकन ओवर बाय वृशाली एट द डिस्काउंट ऑफ 10% ओके. यानी एक बात तो क्लियर हो गई, बिल्स रिसीवेबल कौन ले गया, वृशाली ले गया, तो बैलेंस शीट असेट साइड आएगा क्या, नहीं आएगा. बिल्स रिसीवेबल कितना है 12,000 है. सी बिल्स रिसीवेबल 12,000 है, वृशाली कितने में ले गई उसे एट द डिस्काउंट ऑफ 10%. 12,000 का 10% डिस्काउंट माइनस किया 1,200 तो कितना आएगा 10,800 ओके. सो वृशाली टुक बिल्स रिसीवेबल एट 10,800, वृशाली लेके गई है तो उसके कौन से साइड आएगा डेबिट साइड. राइट डाउन टू बिल्स रिसीवेबल अकाउंट, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में लिख लो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट, वृशाली के कॉलम में आएगा 10,800 ओके. अभी बिल्स रिसीवेबल कितने का था,
12,000 का था, वो 10,800 में लेके गई, यानी कितने कम में लेके गई, वो 1,200. तो वो इफेक्ट कहाँ पे आएगा? प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट. सी स्टूडेंट, अगर हम कोई भी असेट डेप्रिशिएट कम हुई, तो जैसे उसका इफेक्ट हम कहाँ पे देते हैं? प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट में, डेबिट साइड. असेट कम हुई तो लॉस है. बस उसी तरह से ये बिल्स रिसीवेबल 12,000 का था, 10,800 में लेके गई, यानी कम में लेके गई है, तो वो भी क्या है? लॉस है. सो राइट डाउन इन प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट टू बिल्स रिसीवेबल अकाउंट. सो दिस इज ऑल्सो न्यू एडजस्टमेंट, बाकी सभी कॉमन है हर बार जैसे. तो क्या आएगा? 1200 डेबिट साइड. तो ये पूरा हमने बैलेंस शीट कवर कर लिया. नाउ सी एडजस्टमेंट, फर्स्ट एडजस्टमेंट हो गया हमारा, सेकंड हो गया. नाउ सी थर्ड भी हो गया हमारा. अपर्णा शुड ब्रिंग रुपीज 60,000 एज कैपिटल. नाउ सी फोर्थ वन, कैपिटल अकाउंट एडजस्ट करना है इन न्यू प्रपोर्शन, इन न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. ओके, तो हमें क्या कैलकुलेट करना होगा? सबसे पहले न्यू रेशियो. तो वर्किंग नोट बनाते हैं हम. ओल्ड पार्टनर के रेशियो इक्वल है, यानी 1:1, एंड न्यू पार्टनर का रेशियो है 1:4. सो फॉर कैलकुलेटिंग न्यू रेशियो, फर्स्ट व्हाट वी हैव टू डू, बैलेंस ऑफ वन. बैलेंस ऑफ वन इक्वल टू 1 - शेयर ऑफ न्यू पार्टनर. ओके, न्यू पार्टनर शेयर इज 1:4. सो 1 - 1:4. सो बैलेंस ऑफ वन इक्वल टू 3:4, दैट इज रिमेनिंग शेयर. नाउ न्यू रेशियो इक्वल टू ओल्ड रेशियो इंटू बैलेंस ऑफ वन. न्यू रेशियो इक्वल टू ओल्ड रेशियो इंटू बैलेंस ऑफ वन. सो वृशाली इज न्यू रेशियो. वृशाली का न्यू रेशियो क्या आएगा? उसका ओल्ड पार्टनर का रेशियो क्या था? 1:1, यानी वृशाली का ओल्ड रेशियो क्या था? 1:2. सी ओल्ड पार्टनर का रेशियो था 1:1, राइट? ओल्ड रेशियो था ये, यानी वृशाली का 1:2 हो गया, लीना का भी 1:2. सो वृशाली का नया रेशियो क्या हो गया? ओल्ड रेशियो मल्टीप्लाई बाय ये बैलेंस ऑफ वन. बैलेंस ऑफ वन कितना है? 3:4. सो 1:2 इंटू 3:4, यानी 3 × 1 = 3 हो गया. डिनोमिनेटर का मल्टीप्लीकेशन 4 × 2 = 8. सेम फॉर लीना, 1:2 इंटू 3:4, यानी 3:8. अभी अपर्णा का रेशियो क्या दिया हुआ था? 1:4, यानी ये डिनोमिनेटर हमें 8 लाना होगा, तो दोनों को 2 से मल्टीप्लाई करना होगा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को. सो 2 × 1 = 2, 4 × 2 = 8. सो ये आ गया वृशाली का 3:8, लीना का 3:8, एंड अपर्णा का 2:8, यानी न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या हो गया? 3:3:2. सी दिस स्टेप इज वेरी इंपॉर्टेंट कैलकुलेटिंग न्यू रेशियो, अगर आपको कैपिटल एडजस्ट करना है न्यू रेशियो में. अभी हमें क्या बोला है? न्यू कैपिटल एडजस्ट करना है, तो हमें टोटल कैपिटल फाइंड आउट करना है. ये हमने हर सम में किया हुआ है, बस उसी तरह से है. सो आफ्टर कैलकुलेटिंग न्यू रेशियो, टोटल कैपिटल ऑफ द फॉर्म इक्वल टू रेसिप्रोकल ऑफ न्यू पार्टनर शेयर इनटू न्यू पार्टनर्स कैपिटल. अच्छे से ध्यान रखो, हमने हर सम में ये किया है. मोस्टली लास्ट तीनों सम में ये कैलकुलेशन रहा था. टोटल कैपिटल ऑफ द फॉर्म इक्वल टू रेसिप्रोकल ऑफ द न्यू पार्टनर शेयर इनटू न्यू पार्टनर्स कैपिटल. सो रेसिप्रोकल ऑफ न्यू पार्टनर शेयर, रेसिप्रोकल ऑफ न्यू पार्टनर शेयर कितना था? 1:4 था. यहाँ पे देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है, थर्ड एडजस्टमेंट में फॉर हर 1/4 शेयर इन फ्यूचर प्रॉफिट. सो रेसिप्रोकल ऑफ 1:4 इनटू, उसने कैपिटल कितना लाया था? अगेन इन द थर्ड एडजस्टमेंट 60,000. सो इनटू 60,000. सो रेसिप्रोकल ऑफ 1:4, यानी उसका उल्टा कितना हो गया? 4 × 60,000. सो स्टूडेंट, आपको अगर इतना फॉर्मूला ध्यान में नहीं रहता है, तो इतना याद रखो सिंपली कि 1:4, यानी एक शेयर के लिए वो पार्टनर कितना ला रहा है? 60,000. तो यानी डिनोमिनेटर कितना दिया है? 4. एक पार्ट के लिए कैपिटल का वो 60,000 ला रहा है, तो टोटल कैपिटल यानी 4 जो पार्ट है, तो उसके लिए कितना, यानी टोटल कैपिटल कितना होना चाहिए? तो 4 × 60,000 किया, सो आंसर कम्स 2,40,000. ये आ गया फॉर्म का टोटल कैपिटल. ओके, अभी ये जो फॉर्म का टोटल कैपिटल है, ये हमें तीनों पार्टनर में, यानी नए पार्टनर का तो आ ही गया 60,000, उसी का बेस लेके हमने किया, तो सभी पार्टनर का
मिलके कैपिटल कितना होना चाहिए? 2,40,000, वो नए रेशियो में होना चाहिए. सो वृषालिस कैपिटल बैलेंस इक्वल टू 2,40,000 इंटू उसका कितना है रेशियो नया 3/8, सो इंटू 3/8 ओके विच कम्स रुपीज 90,000. कैसे आया 90,000? 8 × 1 = 8, 8 × 3 = 24 और ये जीरो, सो 30,000 इंटू 3 आ गया 90,000. बस उसी तरह से लीना का भी आएगा क्योंकि उसका भी शेयर इतना ही है. 2,40,000 इंटू लीना का क्या है शेयर 3/8 सेम इक्वल टू 90,000 ओके. यानी अगर आप देखोगे तो 60,000 प्लस 90,000 90,000 टोटल कैपिटल कितना हो गया 2,40,000. अभी ये कैपिटल हमें कहाँ पे लिखना है? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में. पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में नीचे ये कैपिटल लिख लेना है कि कैपिटल इतने ही होने चाहिए. फिर जो भी बैलेंस आ रहा है उसको कहाँ भेज देना है? करंट अकाउंट में. सो टू बैलेंस कैरिड डाउन 90,000 90,000 एंड 60,000 ओके. ये हो गया. अभी हम क्लोज करते हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट. पहले क्लोज रिवैल्यूएशन अकाउंट. सभी इफेक्ट यहाँ पे डेबिट साइड ही है ओके. इसका मतलब आग बंद करके हम बोल सकते क्या हुआ है, लॉस हो गया है 5 + 5 = 10 = 12 = 13 = 14 = 14,000 10 है बैलेंस, सॉरी टोटल 14,100 एंड सेम विल बी बैलेंस क्योंकि क्रेडिट साइड में कुछ नहीं है, कुछ भी प्रॉफिट हुआ नहीं है असेट रिवैल्यूएशन में. यानी ये क्या है? लॉस है. बाय लॉस ऑन रिवैल्यूएशन ट्रांसफर टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इन उनका रेशियो क्या है? ओल्ड रेशियो इक्वल ओके. सो 14,100 डिवाइड करना इक्वल इसमें, तो 7,050 दोनों का शेयर है. तो अभी ये यहाँ पे क्रेडिट साइड है तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में अपोजिट साइड यानी कौन से साइड जाएगा? डेबिट साइड ओके. तो यहाँ पे लिख लो आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में टू प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट. वृषाली के इसमें 7,050, लीना के इसमें भी 7,050, अपर्णा के इसमें डैश क्योंकि ये पहले का शेयर है प्रॉफिट या लॉस का, तो वो सिर्फ किसे जाएगा? ओल्ड पार्टनर्स को ओके. नाउ क्लोज पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और यहाँ पे जो भी बैलेंस आएगा सरप्लस डेफिशिट वो कहाँ पे ट्रांसफर करना है? पार्टनर्स करंट अकाउंट. वापस देख लो फोर्थ एडजस्टमेंट. कैपिटल अकाउंट ऑफ ऑल द पार्टनर्स टू बी एडजस्टेड इन प्रपोर्शन इन द न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ओके. तो हमने कैपिटल एडजस्ट कर दिए न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में 90-90-60 आया था बाय ओपनिंग करंट अकाउंट ऑफ द पार्टनर्स. सो क्लोज पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट ओके. तो टोटल वृषाली की आ गई है 1,07,850, लीना की 97,050 और अपर्णा का 60,000 ही रहेगा. उसने जितना कैपिटल लाया उतना ही रहेगा ओके. याद रखो कभी भी पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट क्लोज करोगे और इस तरह से बैलेंस वापस अपर्णा केस में यानी न्यू पार्टनर केस में कुछ बैलेंस नहीं आना चाहिए बिकॉज शी इज न्यू पार्टनर. उसने जितना कैपिटल लाया उतना ही उसका बैलेंस है यहाँ पे ओके. एक्सेप्ट एनी स्पेशल एडजस्टमेंट इज गिवन. तो अभी हम वृषाली का अकाउंट क्लोज करेंगे, जो भी बैलेंस है वो कहाँ पे जाएगा? वहाँ पे क्या नाम लिख लेना है? पार्टनर्स करंट अकाउंट. पहले वो लिख लो, बाद में हम देखते हैं वो कहाँ पे आएगा. पार्टनर्स करंट अकाउंट वृषाली के इसमें आ रहा है 53,850. आप लोग भी कैलकुलेशन कर लो. लीना के इसमें 58,050. सी वृषाली के इसमें 53,850 एंड लीना के इसमें 58,050. ये जो बैलेंस है, रिमेंबर स्टूडेंट, ये क्या आया हमारा? हमने एक्चुअल में क्या किया? ये बैलेंस जो है 90-90-60 ये हमने वर्किंग नोट करके ये बैलेंस पहले ही लिख लिया और बाद में जो बैलेंस आया है, बैलेंस आया उसको हमने क्या नाम दिया? पार्टनर्स करंट अकाउंट. पार्टनर्स करंट अकाउंट ओके. इसका मतलब क्या हुआ? हमने देखो पहले के जो सम किए थे ऐसा बैलेंस आया तो हम क्या लिखते थे? कैश है या बैंक है या लोन है. यानी उन्होंने यहाँ पे हम कैश लिखते हैं तो इसका मतलब क्या होता है? कैश अकाउंट डेबिट टू वृषाली.
यानी ये जितना डेफिशिट है वो कैश तुरंत वृशाली ला रही है या लीना ला रही है, ओके या फिर लोन लिखते हैं हम, पर यहाँ पे क्या है, क्या लिखने बोला है, करंट अकाउंट, यानी ये जो भी डेफिशिट है, ओके यानी हमें टू कीप दिस वृशालीज एंड लीनास कैपिटल एज 90,000 ईच, दिस डेफिशिट ऑफ 53,850 एंड 58,050 इज ट्रांसफर टू देयर रिस्पेक्टिव पार्टनर्स करंट अकाउंट विच विल बी रिकॉर्डेड ऑन असेट साइड ऑफ बैलेंस शीट एज इट इज टू बी रिकवर्ड फ्रॉम पार्टनर। ये आगे जाके वृशाली और लीना के पास से क्या करने है, रिकवर करने, वो लोग उतना पैसा लेके आएंगे, समझ में आ रहा है, उतना पैसा वो लोग लेके आएंगे, यानी ये फॉर्म के लिए क्या हो गई, असेट हो गई, उतना पैसा उनके पास से रिकवर करना है, जैसे हम डेटर्स असेट साइड लिखते हैं, समझ में आ रहा है स्टूडेंट। ऐसे भी पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ये जो डेबिट साइड बैलेंस रहता है वो हम कहाँ पे लिखते हैं, लाइबिलिटी साइड, सिंपल सेंस में देखना चाहे तो। और ये क्रेडिट साइड जो करंट अकाउंट आया है तो ये क्रेडिट साइड कहाँ पे लिखेंगे हम, क्रेडिट साइड आया है वो असेट साइड लिखेंगे। तो हमें अभी दो इफेक्ट देना है, एक तो कैपिटल के और करंट अकाउंट के, तो हम पहले ये करंट अकाउंट वाला दे देते हैं इफेक्ट, राइट डाउन असेट साइड पार्टनर्स करंट अकाउंट वृशाली लीना, वृशाली का 53,850 और लीना का 58,050, यानी दोनों का मिला के कितना हो गया, 1,11,900। ओके ये जो कैपिटल के अकाउंट में, ये करंट अकाउंट का जो बैलेंस आया वो हमने कहाँ पे ट्रांसफर कर दिया है, असेट साइड। ओके अभी ये जो बैलेंसेस है, एज यूजुअल हम जो कैपिटल के बैलेंसेस रहते हैं वो कहाँ पे लिखते हैं, लाइबिलिटी साइड, तो लाइबिलिटी साइड लिख लो। सो कैपिटल अकाउंट्स तीनों के लिख ले, तीनों की टोटल कितनी आनी चाहिए, 2,40,000, क्योंकि ये हमने पहले ही वर्किंग नोट में निकाला था। नाउ क्लोज बैलेंस शीट, टोटल ऑफ द बोथ साइड 3,30,000, आप लोग भी चेक करिए, 3,30,000। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर 6 कंप्लीट कर लिया है, प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, बैलेंस शीट और वर्किंग नोट में न्यू रेशियो निकाला और कैपिटल अकाउंट एडजस्ट किया पार्टनर्स का। ओके थैंक यू स्टूडेंट्स, हैव अ गुड डे।